देसी मुर्गा शॉर्ट्स चैनल वालों ने एक वीडियो अपलोड किया है। कोई व्यक्ति कार पार्क करके चला गया था, तो इसीलिए उसको डराने धमकाने के लिए एक वीडियो बनाया। बहुत ही शानदार है, देखो पीछे। क्या सोच है तेरी। हेलो 65 ग्रे कलर होंडा सिटी तेरी है? हाँ मेरी है। यार मेरी गाड़ी है भाई, 80 भाई EMI भी नहीं गई हो यार, मत तोड़ यार। सुन भाई, सुन भाई, भाई, तेरे पैर पड़ रहा भाई। सुन, इस बार साउंड इफेक्ट डालें, अगली बार गलत जगह पार्क करेगा यही हाल होगा। ठीक है ठीक है भाई ठीक है ठीक है भाई, ओके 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 ओके।